जल्दी से भाग जाता हूँ। पप्पू रुक जाओ, कहाँ जाने की तैयारी है तुम्हारी? अरे कहीं नहीं, मैं तो बाहर जा रहा था, तुम मुझे जाने क्यों नहीं देती हो? अरे तुम बाहर नहीं जाओगे, तुम ये लो कैप्सूल खाओ। इसको खाने से तुम्हारा पेट खराब था, पेट सही हो जाएगा। अब सही हो जाएगा ना मेरा पेट? क्यों चंपा? अरे हाँ, अब तुम्हारा बहुत ही अच्छे से साफ हो जाएगा, ये जमाल गोटी की गोली थी। अरे अब क्या पूरे दिन लेटरिन में घुसे रहना? जाओ हट। ये मुझे चूतिया समझती है, मैंने तो खाया ही ना।